पुष्पा सिंडिकेट मेंबर तिरुपति से आया, धंधे की बात करनी है मुरुगन भाई से। मुरुगन सर बिजी है मीटिंग में, जब खाली होंगे तब मिल लेंगे। मुरुगन सर तुम्हें इस वक्त नहीं मिल सकते, चल फुटो यहाँ से। अच्छा ऐसा क्या? पहले ऊपर जाके सैंपल दिखा। ये 1 नंबर माल है, सोना है रे सोना। ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके